बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके साथ आलू के कटलेट्स की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करूंगी। एज अ स्नैक आप इसे टी टाइम में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं और बहुत ही हेल्दी तरीके से आप इसे घर पर बना सकते हैं। इन स्नैक्स की कोटिंग का तरीका भी आपके साथ शेयर करूंगी जिससे बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी स्नैक्स बनेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 किलो मैंने आलू ले लिए थे। इसका छिलका रिमूव करने के बाद मैंने इसको क्यूब्स में कटिंग कर लिया था। फिर 1 खाने का चम्मच मैंने नमक शामिल किया था और अच्छे तरीके से ना इसको बॉईल कर लिया था। मैं हमेशा आलू का छिलका रिमूव करके ही इसे बॉईल करती हूँ। इससे बहुत अच्छे से बॉईल हो जाते हैं। फिर इसके बाद आपने ना इसे फ्रिज में रख देना है ताकि इसमें कोई नमी हो तो वो खत्म हो जाए। फिर इसे मैंने मैशर की मदद से अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। अब इसमें मेन और इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे सूजी 2 खाने के चम्मच। इससे बहुत ही क्रिस्पी और अच्छा सा टेस्ट आएगा। अजवाइन शामिल करेंगे 1 टीस्पून। साथ ही मैंने 5 से 6 हरी मिर्ची ली थी, इसको बारीक बारीक चॉप करके शामिल कर देंगे। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया और पुदीना भी लिया है, इसको अच्छे से वॉश करने के बाद शामिल करेंगे। फिर नमक शामिल करेंगे 1.5 खाने का चम्मच। दरा मिर्च शामिल करूंगी 1 खाने का चम्मच। स्पाइसेस अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा आप। सूखे धनिया का पाउडर शामिल करूंगी 2 खाने के चम्मच। लाल मिर्च का पाउडर शामिल करूंगी 1 खाने का चम्मच। साथ ही साबुत मैंने सूखा धनिया लिया है 2 खाने के चम्मच। इसे हाथों से ना अच्छे से मसल के शामिल करेंगे, बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे। जीरा शामिल करेंगे 1 खाने का चम्मच। इसके बाद कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे 2 खाने का चम्मच। कॉर्नफ्लोर नहीं है, चावलों का आटा ले लें या अरारोट का पाउडर शामिल कर दीजिएगा। इससे बहुत ही क्रिस्पी स्नैक्स बनकर तैयार होते हैं। इसके बाद आपने ना बहुत अच्छे से मिक्सिंग कर लेनी है, चाहे तो हाथों का इस्तेमाल कर लें। अच्छे तरीके से आपने मिक्सिंग करनी है ताकि तमाम मसाले अच्छे से यकजान हो जाएं। ये वाले स्नैक्स आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आएंगे और बच्चों को लंच बॉक्सेस के लिए भी बनाकर दे सकते हैं। अच्छे से मैंने तमाम चीज़ों की मिक्सिंग कर ली है। अब हाथों पे थोड़ा सा मैं ऑयल लगा लूंगी ताकि मिक्सचर जो है ना वो हाथों पे चिपके ना। अच्छे से आपने ऑयल लगा लेना है, हाथों पे भी थोड़ा सा आपने मिक्सचर हाथों पे लेना है और छोटे बड़े किसी भी शेप के आप कटलेट्स बना लीजिएगा। मैं दरमियाने साइज़ के कटलेट्स बना रही हूँ। आप इन कटलेट्स को ना बनाकर फ्रिज में रख लें क्योंकि बच्चों के स्कूल स्टार्ट हो गए हैं, उन्हें डेली ही लंच बॉक्स में कुछ नया चाहिए। तो आप इसके सैंडविचेस बना के दे सकती हैं या आप इसे पराठे बना सकती हैं या फिर आप इसे ब्रेड क्रम्स में कोट करके ना फ्राई भी करके दे सकती हैं। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। इसी तरह से मैं आपको एक और तरीका बता देती हूँ। ये वाला टूल ईजिली मार्केट में मिल जाता है, बहुत ही चीप रेट में मिलता है। इससे ना 1 सेकेंड में कटलेट्स बन जाते हैं और ज़्यादा मैस भी नहीं होता और टाइम भी बहुत कम लगता है। इसी तरह से मैंने तमाम कटलेट्स बना लिए हैं। अभी भी थोड़ा सा मिक्सर बच चुका है, इसको मैं बाद में बना लूंगी। अब हम अपने जो कटलेट्स है ना उनको फ्राई कर लेते हैं। एक बाउल लूंगी, उसके अंदर 1 अदद अंडा शामिल कर लेंगे। इस तरह से ना आपका अंडा भी कम लगेगा और जो टेस्ट है ना वो डबल हो जाएगा। इसमें 1 खाने का चम्मच कॉर्नफ्लोर का ऐड कर रही हूँ और 1/4 मिल्क ऐड करेंगे। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो इस स्टेज पे मैदा भी शामिल कर सकते हैं। अब इसमें नमक मिर्च कुछ भी आपने ऐड नहीं करनी क्योंकि जो हमारे कटलेट्स है ना वो पहले ही बहुत ही स्पाइसी और फ्लेवरफुल है, तो इसलिए हमें कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है। अब एक एक आपने कटलेट्स उठाना है और इस बैटर में ना आपने कोट कर लेना है। एक्स्ट्रा जो बैटर होगा ना वो आपने इस पर से उतार लेना है। फिर इसे गर्म ऑयल के अंदर आपने फ्राई कर लेना है। जो फ्लेम है ना वो आपने मीडियम रखनी है, लो और हाई फ्लेम पर इसे फ्राई नहीं करेंगे। बैटर आपने पतला ही रखना है, तभी जो आपके ये वाले स्नैक्स है ना वो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। इसमें जो हमने सूजी शामिल की है ना उससे क्या ही टेस्ट आएगा। आप एक बार जरूर सूजी वाले स्नैक्स ट्राई कीजिएगा। सूजी की कंसिस्टेंसी को आप बढ़ा भी सकते हैं और 2 से 3 मिनट के बाद आपने ना इसकी साइड चेंज कर लेनी है और खूबसूरत गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। फिर आप इसे किसी भी केचप या चटनी के साथ सर्व कीजिएगा और ये चेक करें, लुक क्या है, शानदार आई है। एकदम माउथ वाटरिंग रेसिपी बनकर तैयार हुई है। आप इसे चाय के साथ सर्व करें या इसे ब्रेकफास्ट पर सर्व करें, सबको बहुत ज्यादा पसंद आएगा। मैं इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ और चेक करें, लुक माशाल्लाह से क्या ही जबरदस्त आई है। आप एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फीडबैक दीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें। चैनल पे नहीं हुआ है तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। ये चेक करें अंदर से इसकी फीलिंग क्या ही ज़बरदस्त है। इसको जब हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे ना तो सबको बहुत पसंद आएगा। हम लोग हर दफ़ा अंडे में ही सिर्फ कोट करके फ्राई करते हैं, इस तरह से आप फ्राई कीजिएगा, बहुत ही डिफरेंट और अच्छा फ्लेवर आएगा। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।